गोटे आटम रो सेंटर रे जो न्यूक्लियस अच्छी ता मध्य थिबा प्रोटॉन आउ न्यूट्रॉन जो फोर्स माध्यम रे परस्पर को बांधी रखी थांती बा न्यूक्लियस मध्य रे रही थांती सेही फोर्स ऑफ अट्रैक्शन को हमें स्ट्रांग न्यूक्लियर फोर्स बोली कहि थाउ। The force of attraction which binds the proton and neutron of an atom inside the nucleus is called strong nuclear force। ये जो न्यूक्लियस मध्य जो प्रोटॉन रहिला और न्यूट्रॉन रहिला परस्पर सहित ए स्ट्रांग न्यूक्लियर फोर्स माध्यम रे बांधी होई रहिता। इट इज द स्मॉल रेंज फोर्स ओनली ऑपरेट्स विद इन द साइज ऑफ ए न्यूक्लियस जोटा कि 10 टू द पावर -15 मीटर हेता। ए जो न्यूक्लियस रो साइज मध्य रे ही स्ट्रांग न्यूक्लियर फोर्स को हमें फील करि पारंती बा ऑब्जर्व करि पारंती जहार साइज होची 10 टू द पावर -15 मीटर। It is the strongest force of interaction in nature। नेचर जो चारिटा फंडामेंटल फोर्स अछि सेमानक मध्य सबटु स्ट्रांगेस्ट फोर्स ऑफ अट्रैक्शन किए ना स्ट्रांग न्यूक्लियर फोर्स व्हिच इज 10 टू द पावर 30